ये नाक से स्क्रैच ना कर ले मुझे। आराम से खाओ, आराम से, कोई जल्दी नहीं है। ये तो फास्ट फास्ट खाना है ना। जो बर्ड्स सब वो नाश्ते में जब नाश्ता नहीं खाता है और खाने में खाना नहीं खाता है तो ऐसे ही खाता ही है। हाँ? उसके